नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग फेसबुक पर कोई भी स्टोरी जो है कि प्ले कर रहे हो, बट वहाँ पर दोस्तों अगर आपको साउंड नहीं सुनने के लिए मिल रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है स्टोरी से, तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम कैसे सही करेंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों ये प्रॉब्लम मेरे को आ रही थी, लेकिन मैंने इसको फिक्स कर लिया। अभी यहाँ पर जैसे कि मैंने फेसबुक ओपन किया और यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जो भी मैं स्टोरी प्ले कर रहा हूँ वहाँ पर जो है साउंड भी मुझे सुनने के लिए मिल रहा है। बट दोस्तों अगर आपके अभी फेसबुक में ये प्रॉब्लम बना हुआ है कि अगर साउंड नहीं आ रहा है, तो इसको कैसे फिक्स किया जाएगा, इसके बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों आपको फेसबुक लिख करके सर्च कर देना है। ठीक है, जैसे आप फेसबुक लिख करके सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले चेक करना होगा, अगर अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो सबसे पहले तो आपको फेसबुक को अपडेट कर लेना है। ठीक है, और अगर अभी जैसे कि मेरा ऑलरेडी अपडेट मैंने कर रखा है, क्योंकि ये मेरे को प्रॉब्लम आ रहा था, तो ये जो भी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जो भी सेटिंग्स वो सब मैंने की हैं, और उसके बाद जो कि मेरा प्रॉब्लम फिक्स हो गया है, तो मैंने सबसे पहले अपडेट कर लिया था फेसबुक को। उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। यहाँ पर दोस्तों स्क्रॉल करके नीचे आना है, ऐप्स में आ जाना है, और उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। और यहाँ पर जब आप स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको फेसबुक को ढूंढ लेना है कहाँ पर है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो ये रहा फेसबुक, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर यहाँ पे एक स्टोरेज का एक आपको जो कि सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे क्लियर कैच का एक ऑप्शन मिलता है, और एक यहाँ पर साइड में क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलता है। तो दोस्तों ये दोनों ही सेटिंग आपको कर देना है, क्लियर कैच एंड क्लियर डेटा। इतना करने के बाद जब आप ये सब कर लेते हो, उसके बाद फिर आपको एक बार दोबारा से ओपन करना है, और अगर फिर भी नहीं होता है तो एक बार अपने फ़ोन को जो है स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन कर लीजिएगा। और अगर फिर भी ना ये प्रॉब्लम फिक्स हो तो एक बार फेसबुक को अनइंस्टॉल करके कर देना, उसके बाद फिर से दोबारा से इंस्टॉल कर लेना। जब दोबारा से इंस्टॉल करोगे तो आपका ये जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। दोस्तों आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।